पीसी बिल्ड कर लिया है। पीसी बिल्ड करने के बाद आपको क्या करना है, ये उसका पहला पार्ट 1 है। तो सबसे पहले आपको विंडोज़ 11 इंस्टॉल करनी है। विंडोज़ 11 की वेबसाइट पे जाओ, वहाँ पे सबसे पहला लिंक को क्लिक करो। उसके नीचे आपको डाउनलोड का बटन देखने को मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करो। उसके बाद क्लिक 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 करते जाओ और आप इस मेन्यू पे आ जाओगे। आपको बस सिर्फ एक 8 GB की USB पेन ड्राइव की नीड होगी। उसको सबसे पहले फॉर्मेट करो और उसके बाद फिर आपको USB पेन ड्राइव दिखा देगा। जस्ट नेक्स्ट करो और विंडोज़ की जो आपकी इंस्टॉलेशन ड्राइव हो वो रेडी हो जाएगी। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को जरूर से लाइक कर देना।